बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ अल्लाह ने आसमानी बिजली क्यों पैदा की। क्या आसमानी बिजली एक फरिश्ते की आवाज़ से बनती है? कुरान की एक आयत ने साइंसदानों को भी हार मानने पे मजबूर कर दिया हुआ है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, हम जानते हैं कि साइंसी लिहाज से यानी कि आसमानी बिजली इस तरह से पैदा होती है कि बादल के दो टुकड़े एक दूसरे के करीब होते हैं और इनसे बिल्कुल इसी तरह से करंट पैदा होता है जैसे बिजली के दो तार, उनमें पॉजिटिव और नेगेटिव की बिजली आ रही हो। ये जब एक दूसरे के करीब होते हैं तो बहुत ज़्यादा करंट पैदा होता है। जिस तरह यानी बिजली की चमक और गरज पैदा होती है, बादल का टुकड़ा जो मस्बत करंट में होता है जब ज़मीन के नज़दीक हो जाए कि जिसमें हमेशा मनफी करंट होता है कि ज़मीन और बादल के दरमियान करंट पैदा हो जाता है, जिसे साइका यानी आसमां वाली बिजली कहते हैं। ये करंट इस कदर ख़तरनाक होता है, एक इंसान या किसी जानवर के सर पे आ गिरे तो मुख्तसर से लम्हे में वो जलकर खाक हो सकता है। मौजूदा साइंसी इंकशाफात से साबित हुआ आसमानी बिजली बर्क़ के बहुत से फ़ायदे हैं। ये आसमानी बिजलियाँ अमूमन बहुत ज़्यादा हरारत पैदा करती हैं जो बाज़ औक़ात तकरीबन 15,000 सेंटीग्रेड होती है। ये हरारत इस मकसद के लिए काफ़ी अतराफ़ के हवाओं को जला सके और उसके नतीजे में फ़ौरन हवा का दबाव कम हो जाता है। और हम जानते हैं कि हवा के कम दबाव की वजह से ही बादल बरसते हैं। यही वजह है कि आमतौर पर बिजली चमकने और गिरने के बाद ही ओले पड़ने शुरू हो जाते हैं और बारिश के मोटे मोटे कतरे गिरने लगते हैं। इसी बना पर बिजली चमकने की ज़िम्मेदारी पानी बरसाना है। जिस वक्त ये आसमानी बिजली अपनी हरारत के साथ चमकती है तो बारिश के कतरात इज़ाफ़ी ऑक्सीजन में तब्दील हो जाते हैं और ये बारी पानी यानी हाइड्रोजन साइड पैदा करते हैं। और हम जानते हैं कि ये बारी पानी जरासीम कुश होता है। इसी बिना पर तिब्बी माहिरीन का कहना है कि इसको ज़ख्मों के धोने के लिए इस्तेमाल किया जाए, बल्कि वो भी करते हैं। बारी पानी के ये कतरात जिस वक्त ज़मीन पर बरसते हैं तो नबाताती यानी पौधों की बीमारियों के जरासीम को ख़त्म कर देते हैं। तो माहिरीन तिब्बी कहते हैं कि अगर बिजली की मक़दार कम हो तो उसी साल पौधों और इंसानों में काफ़ी ज़्यादा बीमारियां पाई जाती हैं। जिस तरह आसमानी बिजली दुनिया में ज़िंदगी के वजूद के लिए अहम है और इसी तरह ये बिजली इंतहाई वहशतनाक और डरावनी भी है। जैसा कि सूरह अर-रअद के आयत नंबर 12 में आया है, और वही तो है जो तुमको डराने और उम्मीद दिलाने के लिए बिजली दिखाता और बारी बारी बादल पैदा करता है। एक रोज़ एक यहूदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और चंद बातें दरियाफ्त करने लगा कि रात कौन है और इसकी हकीकत क्या है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात उस फरिश्ते का नाम है जो बादलों को चलाने पर मुकर्रर है और कड़क उस फरिश्ते की आवाज़ है जो बादलों को हाँकने के बाद उस फरिश्ते के मुंह से निकलती है। उस फरिश्ते के पास आग के कोड़े हैं जिससे वो बादलों को हाँकता है और ये चमक यानी बिजली उसी की आवाज़ है।
سورہ آرات میں آیت نمبر 13 میں اللہ کا فرمان ہے، اور رات اور فرشتے سب اس کے خوف سے اس کی تسبیح و تعریف بیان کرتے ہیں۔ وہی آسمان سے بجلیاں گراتا ہے اور جس پر وہ چاہتا ہے اس پر ڈال دیتا ہے۔ رات بادلوں میں پیدا ہونے والی گرج کو کہتے ہیں۔ ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب قیامت کی نزدیکی ہوگی تو بجلی بہت زیادہ گرے گی، یہاں تک کہ ایک شخص اپنی قوم سے آ کے پوچھے گا کہ یہاں رات کس پہ بجلی گری؟ تو یاد رکھے، جب زیادہ بجلی چمکے، گرج کی آواز آئے تو فوراً ساری گفتگو روک کے، سارے کام روک کے اللہ کی تسبیح بیان کرو، استغفار کرو۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ جب بجلی کی گرج کی آواز سنتے تو آپ گفتگو چھوڑ کر یہ آیت پڑھتے۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، اور رات اور فرشتے سب اس کے خوف سے اس کی تسبیح اور تعریف کرتے ہیں، اور پھر فرماتے ہیں بے شک یہ زمین والوں کے لیے شدید وعید ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم گرج کی آواز سنو تو اللہ تبارک تعالیٰ کا ذکر کرنا شروع کر دو، کیونکہ یہ ذکر کرنے والوں تک نہیں پہنچتی۔